यहाँ जंगली कुत्तों को देखकर भैंसों के समूह में भगदड़ मच गया और सभी भैंसे तो भाग जाते हैं, लेकिन ये भैंस का बच्चा कुत्तों के चंगुल में फंस जाता है। कोई इसे पीछे से नोच रहा है तो कोई इसे आगे से इसके नाक को नोचता है। यहाँ ये भैंस का बच्चा खुद को इन कुत्तों से बचाने की बहुत कोशिश करता है, लेकिन इस जंगली कुत्तों का हमला इतना खतरनाक होता है कि ये अपने शिकार को जिंदा ही नोच नोच कर खाने लगते हैं और अंत में बच्चा ज्यादा देर तक खुद को इन कुत्तों से नहीं बचा सका और फिर ये जंगली कुत्ते मिलकर इसे अपना शिकार बना लिए।